हेलो दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और सामने वाले बेल आइकन में भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारा वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने नाम से रिंगटोन खुद ही बना सकते हैं, वो भी गूगल से। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, रिंगटोन बनाने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा आपके मोबाइल पे गूगल में, और गूगल में जाने के बाद आपको सिर्फ सर्च करना है FDMR, फिर आपका नाम। जैसे कि मेरा नाम अभिरूप है, मैं अभिरूप दे देता हूँ, फिर आपको सर्च कर देना है। तो सर्च करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको फर्स्ट वाले में नहीं, सेकंड वाले में नहीं, सिर्फ और सिर्फ थर्ड वाले में आपको क्लिक करना है। तो मैं क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है कि आपके मोबाइल में भी ये थर्ड वाले ऑप्शन में ही क्लिक करना होगा, क्योंकि आपके मोबाइल में फर्स्ट वाले ऑप्शन में ही आ जा सकता है अगर आपका नाम कॉमन हो। तो मेरा अनकॉमन थोड़ा सा नाम है, इसलिए थर्ड वाला ऑप्शन में मैंने क्लिक किया, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड वाला ऑप्शन में मेरा ये रिंगटोन मिल नहीं रहा था। तो थर्ड वाले ऑप्शन में आने के बाद मुझे ये मिल गया। डायरेक्ट मैं डाउनलोड में क्लिक कर दूंगा तो डाउनलोड हो जाएगा। मैं अभी डाउनलोड में क्लिक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि डाउनलोड मेरा पहले से ही किया हुआ है। तो चलिए मैं आपको डाउनलोड में ही दिखा देता हूँ कि कैसा हुआ है मेरा ये रिंगटोन। डाउनलोड्स, ये रहा पहले वाला। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बोल रहे हैं अभिरूप प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, मेरा नाम लिया है। तो आप अगर इस रिंगटोन को अपनी मोबाइल में सेट कर देंगे तो बार बार ये आपका नाम लेता रहेगा और आप बहुत ही अच्छी तरह से फ़ोन का आवाज़ सुन सकेंगे और फ़ोन पिकअप कर सकेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट टाइप के वीडियो हम सबसे पहले आपको दे सकें। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, मैं इस वीडियो का 5 लाइक एम करता हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो शेयर भी कीजिए। तो आज के लिए इतने ही, अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।